Hello everyone, welcome back in the EdQuark classes. This presentation is for class 1, subject English Reader. Today's topic is Lesson 3, Colorful Nature. This is lecture 2 of Lesson 3, Colorful Nature. Yesterday, we did lecture 1 in which I have explained half chapter, and today we will complete this lesson. So let's start with lecture 2 of Lesson 3, Colorful Nature. So today's topic is Colorful Nature Explanation Part 2. Half मैंने कल explain कर दिया था और half आज हम complete करेंगे. So let's start. The children. T-H-E, the children. C-H-I-L-D-R-E-N. The children pluck the flowers, P-L-U-C-K, pluck, the, T-H-E, the, flowers, F-L-O-W-E-R-S, flowers. The children pluck the flowers. They arrange them in a vase on the super table. The father smells those flowers. The children pluck the flowers. The children pluck the flowers. Pluck means torna. Flowers means phool. The children pluck the flowers. Bacche phoolon ko todte hain. They arrange. T-H-E-Y. They arrange. A-R-R-A-N-G-E. Arrange. They arrange them in a vase on the super table. Jo unke ghar ka sabse bada table hota hai. Uspe guldaste mein in sare phoolon ko अरेंज करते हैं. The father smells those flowers. और पापा उन फूलों को सूंघते हैं. Smell करना means सूंघना. The children pluck the flowers. बच्चे फूलों को तोड़ते हैं. They arrange them in a vase on the super table. और सारे फूलों को एक गुलदस्ते में अरेंज करके लगा के सुंदर से रख देते हैं. Father smells those flowers. और पापा उन फूलों को सूंघते हैं, smell करते हैं. Smell means सूंघना. Pluck means तोड़ना. Children means बच्चे. Vase means गुलदस्ता. Wow. W-O-W, wow. They, T-H-E-Y, they. Smell, S-M-E-L-L, smell. Wow, they smell so nice. S-O-S-O-N-I-C-E, nice. Wow, they smell so nice. I have, H-A-V-E, have. I have never, N-E-V-E-R, never. I have never seen, S-E-E-N, seen, such, S-U-C-H, such, beautiful flowers. B-E-A-U-T-I-F-U-L, beautiful flowers. Wow, they smell so nice. I have never seen such beautiful flowers. और पापा ने फूलों को सूंघा, उसके बाद उन्होंने क्या बोला? Wow, they smell so nice. इनमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है. I have never seen such beautiful flowers. मैंने इतने सुंदर फूल नहीं देखे. I am repeating again. Wow, they smell so nice. I have never seen such beautiful flowers. मैंने इतने सुंदर फूल नहीं देखे. Then, T-H-E-N, then. He looks. L-O-O-K-S, looks. Then he looks at the basket. Then he looks at the basket of round, plump, red carrots. Then he looks. L-O-O-K-S, looks. At the. A-T, at the. T-H-E, the. Basket, B-A-S-K-E-T, basket. Then he looks
at the basket of round plump red carrots. Round plump red carrots means सुंदर, बहुत ही सुंदर, मोटे मोटे red color के गाजर. Curling green lettuce leaves. Lettuce leaves क्या होते हैं? इसको हम सैलेड में यूज करते हैं, सलाद में यूज किया जाता है इन पत्तों का. Curling green lettuce leaves. Curling means मुरे हुए सुंदर से हरे भरे लेटस के पत्ते. Bright yellow lemons. बहुत ही सुंदर चमकीले पीले रंग के नींबू. Juicy tomatoes. रसीले टमाटर. And rows of fresh green peas in a pod. और बहुत ही सुंदर से fresh हरे कलर के मटर जो अपनी अपने छिलके में. पॉड इज अ छिलका. पॉड क्या है? जो छिलका होती है, जो मटर की कवरिंग होती है, उसको हम पॉड कहते हैं, उसमें लगे हुए हैं. Then he looks at the basket of round plump red carrots, curling green lettuce leaves, bright yellow lemons, juicy tomatoes, and rows of fresh green peas in a pod. फिर पापा क्या देखते हैं? पहले पापा फूलों को सूंघते हैं और उसके बाद वो टोकरी की तरफ देखते हैं. उन टोकरी में there are very green vegetables, very nice vegetables. और इस basket में क्या क्या चीजें हैं? Round plump red carrots, सुंदर carrot. Plump means मोटे मोटे सुंदर red color के carrots. Curling green lettuce leaves और green color के lettuce के पत्ते. Bright yellow lemons, बहुत ही सुंदर bright color के yellow रंग के lemons. Juicy tomatoes, रसीले टमाटर, and the rows of fresh green peas in a pod. और मटर लगे हुए अपनी लाइन में, अपनी कवरिंग में. पॉड मीन्स जो मटर का छिलका होता है. तो देखा होगा मटर, उसमें कैसे लगे होते हैं सारे मटर एक लाइन में, इतने सुंदर से लगे होते हैं. सो रोज ऑफ फ्रेश ग्रीन पीस इन अ पॉड. पॉड मीन्स जो उसकी कवरिंग होती है, जो छिलका होता है, उसे हम पॉड कहते हैं. और उसमें मटर एक लाइन से बिल्कुल हरे फ्रेश मटर लगे हुए हैं. आई एम रिपीटिंग अगेन. देन ही लुक्स एट द बास्केट ऑफ राउंड प्लम्प रेड कैरेट्स, कर्लिंग ग्रीन लेटस लीव्स, ब्राइट येलो लेमन्स, जूसी टमेटोज, and rows of fresh green peas in a pod. Father, F-A-T-H-E-R, father. It is like a pretty story come true. Father, it is like a pretty story come true. अब वो बच्चे अपने पापा को बोल रहे हैं, it is like a pretty story. Father, F-A-T-H-E-R, father. It is like, L-A-L-I-K-E, like. Father, it is like a pretty story come true. Tim and Tia says happily. Tim और Tia खुशी से अपने पापा को बोलते हैं, ऐसा लग रहा है जैसे हमारी सुंदर सी प्यारी सी स्टोरी सच हो गई है. Father, it is like a pretty story come true. Tim and Tia says happily. Tim और Tia खुश होके अपने पापा को बोलते हैं, It is like a pretty story come true. Tim and Tia says happily. Yes, Y-E-S, yes. And, A-N-D, and. God's three fairies helped you. Father explains. पापा उन बच्चों को एक्सप्लेन करते हैं कि हाँ, तुम्हारी स्टोरी सच हो गई है. और इसमें किसने हेल्प की है तुम्हारी? इसमें भगवान की थ्री फेरीज, भगवान की तीन परियों ने तुम्हारी हेल्प की है. यस, एंड गॉड्स थ्री फेरीज हेल्प यू. फादर एक्सप्लेन्स. फादर ने क्या एक्सप्लेन किया बच्चों को? कि हाँ, तुम्हारी स्टोरी सच हो गई है. और इस स्टोरी को सच होने में तुम्हारी किसने हेल्प की है? भगवान की थ्री फेरीज ने तुम्हारी हेल्प की है. यस, एंड गॉड्स थ्री फेरीज हेल्प्ड यू. फादर एक्सप्लेन्स. आई एम रिपीटिंग अगेन. फादर, इट इज लाइक अ प्रीटी स्टोरी कम टू.
Tim and Tia says happily, "Yes, and God three fairies helped you," Father explains. Three fairies, the children ask together. THREE, three fairies. FAIRIES, fairies, the three fairies. The children ask together. Bacche ek saath poochte hain. Three fairies means kaun si three fairies? Yes, the jolly sun. The jolly sun means jolly means happy, cheerful, jo bahut hi khush rehte hain. The jolly sun, the gentle rain and air. The gentle rain and air means gentle means jo bahut hi dayalu hai. Dayalu rain ne aur hawa ne. And brown mother earth are God's fairies that helped you. Three fairies, the children ask together. Yes, the jolly sun, the cheerful sun, the gentle rain and air, and brown mother earth are God's fairies that helped you. प्लांट को ग्रो होने में किन किन चीजों की जरूरत पड़ती है? सन की रोशनी, सूरज की रोशनी, पानी, हवा और मिट्टी. अगर ये सब चीजें नहीं होंगी तो हम प्लांट ग्रो नहीं कर सकते. तो दे प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन द ग्रोथ ऑफ अ प्लांट. ये सारी चीजें प्लांट के ग्रोथ होने में, ग्रो होने में बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है. इसलिए फादर बता रहे हैं कि ये सारी स्टोरीज किसने सच की है? तुम्हारी, भगवान की. ये सारी फेरीज ने मिलके तुम्हारी लिटिल स्टोरी को सच होने में हेल्प की. और ये लिटिल स्टोरी उनकी कौन सी है? प्लांट को ग्रो करने की है. इनकी लिटिल स्टोरी है, प्रिटी स्टोरी है. थ्री फेरीज, द चिल्ड्रेन आस्क टुगेदर. यस, द जॉली सन, द जेंटल रेन एंड एयर, एंड ब्राउन मदर अर्थ are God's fairies that helped you. ये सारे भगवान के फेरीज हैं जिन्होंने प्लांट को ग्रो होने में हेल्प की है. अगर सनलाइट नहीं होगा, अगर बारिश नहीं होगी, हवा नहीं होगा, मिट्टी नहीं होगी, तो हम प्लांट कभी भी ग्रो नहीं कर सकते. अगर अगर सूरज की रोशनी है लेकिन अगर हम पानी नहीं दे रहे हैं, हवा नहीं है, तो भी नहीं ग्रो कर पाएंगे प्लांट. अगर ये तीनों चीजें हैं पर मिट्टी नहीं है, तो भी हम प्लांट को ग्रो नहीं कर सकते. जैसे हमें खाने की जरूरत होती है टू ग्रो, ग्रो होने के लिए, स्ट्रांग बनने के लिए, वैसे ही प्लांट को भी ग्रो होने के लिए, स्ट्रांग होने के लिए इन सारी चीजों की जरूरत पड़ती है. ये सारी चीजें प्लांट का खाना है. धूप की रोशनी, बारिश का पानी, हवा, मिट्टी, ये सारी चीजें प्लांट का खाना है. जैसे हमारा खाना है राइस, चपाती, हम ये खाते हैं जो हमें एनर्जी देती है, हमें स्ट्रांग बनाती है, ग्रो करने में हेल्प करती है, वैसे ही ये सारी चीजें प्लांट का खाना है जो प्लांट को ग्रो होने में उनकी हेल्प करती है. तो ये सारी चीजें प्लांट का फूड है. सो यस, द जॉली सन, द जेंटल रेन एंड एयर एंड द ब्राउन मदर अर्थ. मदर अर्थ मीन्स हमारी धरती माता. आर गॉड्स फेरीज दैट हेल्प्ड यू, That helped you. ये सारे क्या है? भगवान के फेरीज है. भगवान के ये सारी चीजें भगवान ने बनाई है. ये भगवान के फेरीज है. ये सारी चीजें कहाँ पे हैं? ये सारी चीजें नेचर में आते हैं, क्योंकि नेचर क्या है? जो भी चीजें भगवान के द्वारा बनाई गई है, वो सभी हमारा नेचर में आता है. सन भगवान ने बनाया, रेन, हवा, सॉइल, दीज ऑल आर द थिंग्स मेड बाय गॉड. सो दीज ऑल आर द फेरीज ऑफ दैट हेल्प द प्लांट टू ग्रो. But, B-U-T, but, the, T-H-E, the, best, B-E-S-T, best, but the best were your, W-E-R-E, were, but the best were your own little hands, Y-O-U-R, O, your own, O-W-N, own, L-I-T-T-L-E, little, H-A-N-D-S, hands, but the best were your own little hands. लेकिन पापा क्या कह रहे हैं कि इन सब चीजों में से सबसे बेस्ट क्या है? तुम्हारे खुद के ये छोटे हाथ ही सबसे बेस्ट हैं. क्यों बेस्ट है हमारे हाथ?
क्योंकि हमने इन्हीं हाथों का यूज करके प्लांट को जमीन में लगाया है, प्लांट को, पौधा को उगाया है। अगर हम हाथ का यूज ही नहीं करते, हम पौधा को उगाते ही नहीं, तो क्या वो ग्रो कर पाता? नहीं, हमने अपने इन्हीं हाथों का यूज करके प्लांट को लगाया है, धरती में, जमीन में लगाया है, तभी वो ग्रो कर पा रही। अगर हम प्लांट ही नहीं लगाते तो क्या ये सारे फेरीज हमारी हेल्प कर पाते? नो, तो वी आर यूजिंग आवर हैंड, हमने अपने इन हाथों का यूज किया है प्लांट को लगाने के लिए। इसलिए पापा कह रहे हैं कि सबसे बेस्ट क्या है, तुम्हारे ये छोटे से हाथ ही सबसे बेस्ट है। क्यों बेस्ट है? क्योंकि इन्हीं हाथों का यूज करके हमने प्लांट को उगाया है, लगाया है। फादर सेज एज ही किसेस द हैंड्स ऑफ हिज चिल्ड्रन, फादर कहते हैं और अपने बच्चों के हाथों को किस करते हैं, मींस चूमते हैं, अपने बच्चों के हाथों को चूमते हैं। बट द बेस्ट वर योर ओन लिटिल हैंड्स, फादर सेज एज ही किसेस द हैंड्स ऑफ हिज चिल्ड्रन। The children jump, T-H-E, the children, C-H-I-L-D-R-E-N, children, jump, J-U-M-P, jump. The children jump and dance in their lovely garden. The children jump, jump means kudna, dance means nachna, in their lovely garden. Lovely garden means pyara sa, garden means bagicha. The children jump and dance in their lovely garden. Soon, they see a rainbow. S-O-O-N, soon. T-H-E-Y, they. Soon, they see a rainbow. R-A-I-N, rainbow. B-O-W, bow. Soon, they see a rainbow in the sky. It is so pretty. Tim shouts. They all sing a lovely rainbow song. Soon they see a rainbow in the sky. और बहुत ही जल्द वो आसमान में क्या देखते हैं? एक सुंदर सा रेनबो देखते हैं। रेनबो को हिंदी में इंद्रधनुष कहते हैं। It is having seven colors and it comes after the rain. जब बारिश हो जाती है और जब धूप की रोशनी बारिश के बूंदों पे पड़ती है तो ये रेनबो बनाता है। So आसमान में वो रेनबो देखते हैं। It is so pretty, Tim shouts. Tim चिल्ला के बोलता है, It is so pretty, ये बहुत ही सुंदर है। They all sing a lovely rainbow song. और ये तीनों बच्चे मिलके एक प्यारा सा lovely सुंदर सा rainbow का song गाते हैं, rainbow का गाना गाते हैं। The children jump and dance in their lovely garden. Soon they see a rainbow in the sky. It is so pretty, Tim shouts. They all sing a lovely rainbow song. Children खुशी से jump करते हैं, dance करते हैं अपने प्यारे से garden में. Soon they see a rainbow in the sky. और बहुत ही जल्द आसमान में एक सुंदर सा rainbow देखते हैं. It is so pretty. और ये बहुत ही सुंदर है. Tim ये बोलता है, It is so pretty. ये बहुत ही सुंदर है. They all sing a lovely rainbow song. और वह सभी मिलके एक सुंदर सा रेनबो का गाना गाते हैं। So your homework is read lesson 3, colorful nature. इस लेसन को रीड करना है, colorful nature. Yesterday I gave you to read half, आधा read करने को दिया था, but today you have to learn the you have to read the complete lesson, colorful nature. This is your homework. Thank you and have a nice day. You must have enjoyed watching this video and don't forget to subscribe our channel at Quark. Thank you.